अभी मंच पर हम सभी के साथ श्री रामराज चौधरी जी का मंच से द्वारा उनका हार्दिक हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। सुंदर समिति और बातचीत सभी बाहर में उनका स्वागत करते हैं। जो भी झंडा का कीर्तन में है मंच में आ जाएंगे और अपना झंडा का प्राइज प्राप्त कर सकें। और धीरे धीरे पूजा समिति आनंद के पंतों का मानव से स्वागत कर रहे हैं। इनका कोटि कोटि आभार। हमारे मंच में अपना उपस्थिति दर्ज करना है। पूजा समिति का आभार प्रकट करती है। सभी खिलाड़ियों का प्रदर्शन दिखाएंगे और फिर कैसा प्रदर्शन कर रहा है और चयन समिति से आग्रह होगा जो भी चयन समिति है अपना चारों टीम बनाएंगे। डीजे वाले गाड़ी को ड्राइवर से आगे होगा। डीजे वाले गाड़ी और झांकी के गाड़ी चालक से आग्रह होगा कि वो अपनी गाड़ी डाक बंगला के समीप में पार्क करेंगे। पार्किंग स्थल वहीं पर बनी हुई है। जो भी महामंडल के द्वारा झंडा लाया गया है वो वहां से कूपन प्राप्त करेंगे और कूपन लेकर मंच पर संबंधित पदाधिकारी से